रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूल करीम मुल्क अज़ीज़ पाकिस्तान में पिछले दो साल से जो कुछ हो रहा है वो अब आखिर इस मुकाम पर आकर पहुंचा है कि इलेक्शन की तैयारी है मुल्क में इलेक्शन ही अगर हम चाह अगर हम ये मानते हैं कि हमारे मसाइल का हाल ये इलेक्शन ही है हालांकि हम देख चुके हैं कि पिछहत्तर साल में कितने इलेक्शन हो चुके हैं ये मगर ये एक अलग टॉपिक है इस पर इन अलग गुफ्तु तो करेंगे बात यह हो रही है कि इन मसाइल का अब हल नज़र आ रहा है कि इलेक्शन हो और हम एक इलेक्शन की तरफ पहुंच रहे हैं इसी बहाने से मैंने ये इलेक्शन याद दहानी प्रोग्राम अपना मैं टेप करा रहा हूँ ताकि अपने हम वतनों को कुछ याद दिला सकूँ कि इस मरले पर अगर आप चाहते हैं कि इस निज़ाम में जिसका आखिर जो है इलेक्शन होता है आप कुछ हासिल कर सकें तो आपको क्या करना है ये याद दहानी है हम देख रहे हैं कि पिछले दो बरस में क्या हाल है मुल्क की बड़ी ताकतवर इदारे जो मुल्क का इंतज़ाम चलाते हैं वो क्या क्या कुछ नहीं कर रहे हैं ना प्रेस पर बिल्कुल पाबंदी है बाज़ चीज़ें बिल्कुल छपने नहीं दी जा रही ये किसी से छुपी हुई नहीं है और जो मनतखब हुकूमत को हटाया गया था वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है अमेरिका में भी आज तक किसी ने नहीं कहा कि नहीं ऐसा नहीं हुआ वो जिसका नाम डोनाल्ड लू कहा जाता है वो बहुत सारे मुल्कों में यहाँ से जा चुका है उसी वह परफाइज है हकूमत पाकिस्तान उस वक्त की एहतजाज कर चुकी है इन बातों को कोई भी नहीं झूठ ला सकता और वो किस से मुखातिब था उस वक्त ये भी अब किसी को शर्माने की या कहने की ज़रूरत नहीं है उसने डायरेक्ट आर्मी चीफ़ से जो है वो मुतालबा किया था और हमारे उस वक्त के आर्मी चीफ अंदाज़ा लगा लीजिए ये बातें तो बाद में शुरू हुई जिस वक़्त हुकूमत ने अपने यूक्राइन पर हमले के लिए बहुत सोचे समझे लफ्ज इस्तेमाल किए थे आर्मी चीफ ने ऐलान अपना नुकता नज़र हकूमत से अलग पेश किया था वो किसकी है मापर था क्यों था क्या उनकी मजबूरी थी इनमें से बहुत सारी चीज़ें अब आया हो चुकी हैं तो ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि हुआ क्या था अब जो गुस्सा है जो एंगर है वो किसी इस तरह चाह रहे हैं कि बैलेंस किस तरह होना ही है उसमें सबसे बड़ा इशू जो उठाया गया वो नाइन मई का एक वाक़ा है और उसमें कहा गया कि ये हुआ वो हुआ क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो एक अलग चीज है क्योंकि असल चीज अगर हकूमत चाहती तो बहुत बड़े जो है जो एडिशनल कोई इंक्वायरी होती है वो बिठा देती हालांकि जज भी सारे इन्हीं के हैं क्या मुश्किल था उसमें ना मगर नहीं किया गया ये आज हम जो इस पर बात करेंगे वो इसी पहलू से करेंगे हम ना देखिए सच तो वो चीज होती है बिल्कुल यकीनी चीज जो हमारी आंखों से देखी हुई हो बाकी जो चीजें दूसरे लोगों ने देखी होती हैं जो खबरें हम तक पहुंचती हैं उसके जरिए ही किसी नतीजे पर पहुंचा जा सकता है नाइन मई का अगर आप हादसा देखें तो अमरीका के नाइन इलेवन के हादसे से इसका इसका कंपेयर कर सकते हैं आप पहले तो आप देखिए अमरीका दुनिया का कितना बड़ा मुल्क है उसके पास वसाइल कितने हैं और उसके पास कितनी एजेंसीज़ हैं जो उनकी सिक्योरिटी की हिफाजत की ज़िम्मेदार है सबसे बड़ा इदारा जो है वो सी आई ए है यहाँ पर जिसके तकरीबन एक लाख एजेंट पूरी दुनिया में और अमेरिका में काम करते हैं और उसका सालाना बजट है तीस अरब डॉलर इसका काम ये है कि मुल्क में दुनिया में कहीं भी अगर अमेरिका की जो एजेंसीज़ हैं उनको इम्प्लीमेंट करें कोई ख़तरात हैं तो उनसे हकूमत को आगाह करें और अमेरिकी सदर से ालिबा हर रोज़ इसकी एक मीटिंग होती है मुल्क की जो डोमेस्टिक हालात को देखता है चार अपने ऐसी चीज़ों को देखता है जो गैर कानूनी होती हैं, उसका नाम है एफ बी आई और इसका बजट है तीन अरब डॉलर और सत्ताईस हज़ार लोग इस पर काम करते हैं एक इदारा है एन आर ओ और इसका बजट है छः अरब डॉलर। एक और इदारा है एन एस ए उसका बजट है एक अरब डॉलर और इसी तरह और नॉन क्या कहना चाहिए इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं जिनकी ये मदद लेते हैं इनका टोटल बिल खर्चा इन एजेंसीज का सतर अरब डॉलर का है ये बात हम कर रहे हैं तकरीबन पंद्रह से बीस साल पहले की ना जब ये वाका हुआ था इलेवन हुआ था अब नाइन इलेवन वाका हो जाता है हालाँकि अमेरिका में ये कानून है कि अगर कोई भी कहीं हादसा होता है तो उसकी फ़ौर तहकीकत होती है और अगर उसका सरबरा गफलत में मुलवस पाया जाए तो उससे मुतालबा किया जाता है कि आप इस्तीफ़ा दें आप इस काबिल नहीं हैं कि इस इदारे को चला सकें तो आप अपने अहदे से डाउन हो जाएँ और वो इस्तीफ़ा देना पड़ता है आपको मगर देखिए नाइन एलेवन हो गया सत्तर अरब डॉलर जो मुल्क लोगों के टैक्स वसूल करने के बाद उनसे इन इदारों पर खर्च करता है वो सारे इदारे बिल्कुल फेल हो गए सारे इदारे बिल्कुल फेल हो गए ये जो भी थे ये कार्रवाई करने वाले उसी मुल्क में रहे पता नहीं कब से रह रहे थे ना एफबीआई कोई मालूम कर चुकी ना सीआईए मालूम कर चुकी ये वाका हो गया हो गया तो उसूलन तो यही होना चाहिए था सबसे पहले कि सबसे पहले ये बात की जाती कि सी आई ए का सरबरा एफ बी आई का सरबरा एन एस ए का सरबरा इनको भुलाया जाता और इनसे कहा जाता कि आप अपने अहदों से या तो तफसील बताएं क्या हुआ है अगर नाकाम हुए हो तो आप जो है अपने अहदों से सबकदोश हो जाएं रिटायर हो जाएँ इस्तीफ़ा दे दें मगर ये कुछ भी नहीं हुआ और हुआ क्या कि इसका रुख अवमी गुस्से का अंदाज़ा लगाए अमरीका पर हमला हुआ है और इतनी दो बड़ी दुनिया की बुलंद तरीन इमारतों को हिट किया हजारों आदमी तीन साढ़े तीन हजार आदमी आ गए अवाम का गुस्से में आना एक फितरी अमर था तो उस आवाम के गुस्से को बजाय ये कि हुकूमत अपने इदारों की नाकामी का इकरार करती अपनी नाकामी का इकरार करती उसका रुख एक और तरफ मोड़ दिया गया और आवाम को सकून दिलाने के लिए उस मुल्क पर हमला कर दिया जिसका कोई एक आदमी भी इस हमले में मुलव नहीं था मगर ये हमारा मौजू नहीं है ये मैंने कहा कि हम कंपेयर करने के लिए ये बात कर रहे हैं कि नाइन एलेवन और नाइन मई में क्या चीज़ ऐसी है जो हमें शक में मुबतला कर दी पाकिस्तान आर्मी पाकिस्तान की ज़रूरत है पहले दिन से हमें मालूम था कि हम जब आज़ाद हुए हैं तो जिस मुलक के हिस्से से अलग होकर हम आज़ाद हुए थे उसने उस दिन से आज तक हमें कबूल नहीं किया जैसे जैसे वक्त गुज़रता चला गया दोनों मुल्कों में चपकलश बढ़ती चली गई हमारे इतने हवारी और इतने दोस्त दुनिया में पैदा नहीं हुए क्योंकि पहले ही दिन से हम बाद लोगों को नापसंद हैं मगर हमारे पड़ोसी मुल्क ने अपने इन्फ्लुएंस से अपनी अक्लमंदी से अपनी डेमोक्रेसी से पूरी दुनिया को अपना दोस्त बना लिया और उन्हें भी ये बाबर करा दिया कि हम खुद ही हम खुद ही एक किस्म के बदमाश हैं एक किस्म के जिसे आज की ज़बान में दहशत गर्द कहा जाता है वो हैं और हम उन्हें परवरिश भी करते हैं पहले ही दिन से कि मुल्क को हमारी फ़ौज की ज़रूरत थी अलहमदिल्ला हमारी अफवाज दुनिया की अफवाज में बेहतरीन अफवाज है इसमें कोई शक नहीं है मगर यहाँ ये यह मौजूद जेर बहस नहीं है एक गरीब मुल्क उस फौज को चलाने के लिए पिछले पचहत्तर साल से अपने बजट का सबसे बड़ा हिस्सा इस्तेमाल कर रहा हमारे मुल्क की आर्मी अलग चीज़ है उसकी आई एस आई है और जो दूसरे उसमें उस इधारे के अंदर जो एजेंसीज हैं उसमें एक डीआईए है एनबीए है एनजीए है एन आर ओ है और एक डी ओ डी फाइव इदारों की और एजेंसीज़ हैं ये सारी एजेंसियाँ इसी आर्मी के तहत काम करती हैं और उस इदारे को भी मालूम है कि हम अपनी कौम का कितना बड़ा आ, हिस्सा जो है इस आर्मी पर हमारा खर्च होता है और इस एजेंसी पर ख़र्च होता है अब गौर तलब बात यह है कि जब से हमारे यहाँ ये मसाला शुरू हुआ है कि एक मंतखब हुकूमत गिराई गई है उसके बाद ही आप देखिए कि आर्मी पर कितने हमले होते हैं आर्मी की चेक पोस्ट पर कितने हमले होते हैं पूरे दो साल में यकीन कीजिए कम से कम गालिबा अगर मैं गलत हूं तो मुझे करेक्ट कीजिए 200 से 300 जवान शहीद हो चुके हैं अब तक सवाल जो सवाल पैदा होता है यहां पर गौर से सुनिए मेरे वतन के रहने वालों कि जिस वक़्त ये हमले होते हैं उस वक़्त हमारी ये इंटेलिजेंस एजेंसीज क्या कर रही होती है याद रखिए जितनी भी हमारे ये अपने दहशत गर्दों के खिलाफ हमारी चौकी हैं ये मुल्क के सुनसान तरीन इलाक़ों में होती हैं जहाँ पर तीस जवान शहीद हुए हैं अंदाज़ा लगाइए उनके रहने की जगह भी होगी खाने पीने की जगह भी होगी सोने की जगह भी होगी ड्यूटी देने की भी जगह जगह भी होगी ये उस मकाम की हिफाजत के लिए है मगर इनकी हिफाजत के लिए आर्मी के जनरल ने कौन सा एहतमाम किया हुआ था इनकी हिफाजत के लिए कोई सिक्योरिटी हिसार क्यों नहीं मौजूद थे ये किस तरह मुमकिन था कि वो दहशत गर्द बिल्कुल उस चौकी के ऊपर पहुंच कर हमला करें और हमारे जवानों को शहीद कर दें एक हिफाजती हिसार ये उसूल है अंदाज़ा लगा लीजिए जो बड़े बड़े हिफाजती इदारे हैं उन्हें मालूम है कि किसी चीज़ की हिफाजत करने के लिए उसके गिरद कितने हिस, हिफाजती हिसार बनाए जाते हैं तो इन एजेंसियों, इन चौकीयों के गिर्द ये हिफाजती हिसार क्यों नहीं थे अगर थे तो फेल क्यों हुए क्या हमारे जवानों की ज़िंदगी इतनी ही कम कीमत है कि कोई भी दहशतगर्द जब भी आए हमला करे और इनको शहीद कर दे जब ये डेढ़ सौ दो सौ तीन सौ अफराद शहीद हुए तो याद रखिए हम जवानों का जो तबका है वो हम जैसी क्लास से ताल्लुक रखता है वो क्लास एक आदमी होता है जो पूरे घर को चला रहा होता है दो तीन चार फैमिली उससे वापस्ता होती हैं इन हमलों में जब सैकड़ों अफराद शहीद हुए तो इसमें किसी रॉकेट साइंस को इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है निचले लेवल पर यह बात जो है बेचैनी शुरू हुई कि हमारी फौज ये क्या कर रही है हमारे जवानों की उन चौकियों की जो ऐसे ऐसे हिस्सा इलाकों में है इनकी हिफाजत का इंतज़ाम क्यों नहीं है जब ये नीचे से शुरू हुआ तो अपनी क्लास जिनको वो कंप्लेंट कर सकते हैं वहाँ तक ये बात पहुंची उनसे बात ऊपर तक पहुंची और जब किसी ने कहा है कि बात चल निकली है तो देखो कहां तक पहुंचे बात जब ऊपर तक पहुंच गई तब ये फैसला किया गया कि इसका जवाब किस तरह दिया जाए जिस तरह अमरीकी हुकूमत ने अपनी साख बचाने के लिए इन सब एजेंसीज़ को बचाने के लिए ये ही लाइतियार किया कि किसी मुल्क पर हमला कर दो तो हमारी इन, हमारी अफवाज के भी उन दिमागों ने जो समझते हैं कि वह बहुत अच्छे दिमाग हैं और होंगे भी अच्छे दिमाग ये प्लान बनाया कि इस किस्म का एक ड्रामा हम अपने मुल्क में भी करें कोई भी बाशूर शख्स ये समझने की कोशिश जो कर सकता है करे क्या जिस कोर कमांडर हाउस पर हमला किया अफवाज पाकिस्तान उसे रोक नहीं सकती थी किसी मैं कह रहा हूँ किसी पांचवी जमात के बच्चे से भी मालूम करें तो अफवाज पाकिस्तान जितनी प्रोफेशनल हैं उन उनके एतबार पर एतम पर हम कह सकते हैं कि उन जगहों पर तो चिड़ी के बच्चे भी पर नहीं मार सकते फिर ये अगर ये बयान इसी तरह तस्लीम किया जाए जिस तरह पूरे मीडिया ने दिखाया जिस तरह जो है वो हमारी जो हुत आर्मी की जो एजेंसीज हैं उन्होंने बताया इस तरह भी अगर हम तस्लीम कर लें तब भी सवाल ये पैदा होता है कि क्या आर्मी इस हमले को रोक नहीं सकती थी बिल्कुल रोक सकती थी मगर ये इसलिए होने दिया गया कि वो बेचैनी जो निचले लेवल पर हमारे जवानों के शहीद होने से हो रही है उसका रुख हम किसी और तरफ मोड़ दें ये वो पैगाम है इलेक्शन आ रहा है मेरे भाइयों इन बातों को आपस में डिस्कस कीजिए अगर कोई मैंने गलत बात की है तसी कीजिए आप, आप मुझे पैगाम भेजिए आप अपनी राय दीजिए कि ये वो पूरा ड्रामा है जो अपनी इज़्ज़त नफ्स बचाने के लिए इसको डाइवर्ट कर दिया गया है दूसरी तरफ वरना हर कोई मुहब पाकिस्तान है पाकिस्तान की किसी पार्टी को नहीं कहते हम उनकी बदिखलाकियाँ उनकी बदामालियाँ उनकी करप्शन अपनी जगह है मगर पाकिस्तान में कोई मुखालिफ पाकिस्तान नहीं है मगर हमारा इतना बड़ा इदारा जो इस जंग में जिसने अपने आप को मुलव कर लिया है वो इतना परेशान है कि उसको दूसरी कोई चीज़ सुझाई नहीं दे रही है अब भी वक्त है यही मैं कह रहा हूँ ये इलेक्शन की याद दहानी है ये लोगों को बताइए कि ये वतन अजीज़ दुनिया की निगाहों में बहुत बुरी तरह खटकता है दुनिया परेशान होती है कि कहीं ये टूटा हुआ तारा महे कामिल न बन जाए पहले दिन से इसकी मुखालफत है बात मैं कर रहा था अब ख़त्म करनी पड़ेगी मुझे मैं सोचता था कि दस दस मिनट की बात करूं, मगर ये बात भी पंद्रह मिनट की हो गई है मैं फिर अपील करूँगा कि इसको पूरे गौर से सुने और दूसरे लोगों तक भी पहुँचाएँ वमा अलैना अलै नाबल वाखरो तमाना अनिलहमद रब्बिल आलमीन